हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी न्यू मॉम हैं? तो इसे आप अपने बच्चे के लिए सुनते जाइए। क्या आप जानते हैं कि हर साल इंडिया में 10 से 12 लाख बच्चे ऐसे हैं जिनकी डेथ अपने जन्म के 28 दिन में हो जाती है, जिसके अलग अलग रीजंस होते हैं और उनमें से एक रीजन ब्रीदिंग प्रॉब्लम, जिसे हम एस्पिरेशन प्रॉब्लम भी कहते हैं। ब्रीदिंग प्रॉब्लम या एस्पिरेशन प्रॉब्लम के कई सारे रीजन होते हैं, पर अगर बेबी हेल्दी हुआ है तो फिर ये कई बार सही से फीड ना कराने की वजह से होता है, जिसमें फीडिंग पोजीशन बहुत मैटर करती है, जिसकी वजह से दूध बच्चों के लंग्स में चला जाता है और उन्हें दिक्कत देता है। बच्चों को फीड कराते समय उनकी फीडिंग सही पोजीशन में हो, इसका ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए कुछ पोजीशंस होती हैं, जैसे कि क्रैडल होल्ड, क्रॉस क्रैडल होल्ड, फुटबॉल होल्ड, साइड लाइन, लेड बैक या और कोई पोजीशन अपने हिसाब से चुन सकते हैं, जिसमें आप अपने बच्चे को फीड करा सकें, जिससे ये परेशानी कभी नहीं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, ऐसी जानकारी के लिए कमेंट करें, पेज को फॉलो करें और शेयर करें उन मॉम्स के साथ जिनको ये चीजें नहीं पता। थैंक यू।